आज मेरे पास है LG स्प्लिट एयर कंडीशनर का एक PCB। इसमें प्रॉब्लम ये है कि PCB में सप्लाई नहीं आ रही है, बाहर से आ रही है बट PCB स्टार्ट नहीं हो रही है, चल नहीं रही है और कभी कभी अपने आप चल भी रही है। तो आइए देखते हैं इसमें प्रॉब्लम क्या है। इसकी बेसिक चीज़ें चेक कर लेंगे, क्या प्रॉब्लम है वो भी देख लेंगे। मेरा नाम है मोहम्मद शब्बीर, आप देख रहे हैं स्नोफॉल कूलिंग सर्विस। इसकी जो बेसिक चीज़ें हैं, फ्यूज वगैरह, वो हम चेक कर लेते हैं। कभी कभी छोटी छोटी चीज़ों की वजह से भी बड़ी प्रॉब्लम हो जाती है, तो हम इसका जो बेसिक है वो चेक कर लेंगे, इसमें प्रॉब्लम क्या है। चलिए इसको खोलते हैं और चेक करते हैं। मैंने इसको खोल लिया हूँ, मल्टीमीटर ले लिया हूँ, एक इसको कंटिन्यूटी मोड पे मैंने सेट कर दिया हूँ। इसके एक वायर को हमारा जो टर्मिनल है, जैक जो लगा हुआ है PCB में हमारे सप्लाई वायर का, उसके एक पॉइंट पे लगा देता हूँ, इसका एक पॉइंट मल्टीमीटर का, और दूसरे को इस पर लगाता हूँ। कंटिन्यूटी दिखा रहा है, यानी हमारा एक वायर सही है। अब दूसरे पॉइंट पे लगाता हूँ, जो लाल वाली वायर है उस पर लगाता हूँ। उस पर लगाने के बाद मल्टीमीटर का पॉइंट लाल वाले वायर पे लगाता हूँ, हमारे जो टर्मिनल पे लगी हुई है, रिले के जो NC टर्मिनल है उस पर लगी हुई है, उस पर लगाता हूँ, और सप्लाई केबल के लाल वाले वायर पे लगाता हूँ। देखते हैं इसमें कंटिन्यूटी दिखाता है या नहीं। ये ब्लैक और रेड, लाल और काली, ये सप्लाई केबल की वायर है। देखिए इस पर भी कंटिन्यूटी दिखा रहा है, मतलब हमारी वायर सही है। और जो ग्रीन वायर है वो अर्थिंग की वायर है। ये हमारी वायर सही है, सप्लाई केबल की वायर सही है, यानी सप्लाई जा रही है, यहाँ से आगे से पास नहीं हो रही है। आगे देखते हैं। ये मल्टीमीटर को कंटिन्यूटी मोड पे सेट कर लिया हूँ। सेट करने के बाद में मल्टीमीटर को चेक कर लेना है 1 से 2 बार कि कंटिन्यूटी काम कर रही है नहीं। कभी कभी मल्टीमीटर भी ख़राब हो जाता है। आइए देखते हैं, दोनों वायर जो मेन सप्लाई की वायर है उसको लगा के देखते हैं कंटिन्यूटी दिखा रहा है या नहीं। इसमें कंटिन्यूटी नहीं दिखा रहा है। वो इसलिए नहीं दिखा रहा है क्योंकि मैंने इसके ब्लोअर मोटर की जैक निकाल दिया हूँ, तो वहाँ से सप्लाई ब्रेक हो गई है। जो हमारा सर्किट है वो ब्रेक हो गया है और वो उसी में रह गया, इंडोर में रह गया। खैर वो नहीं चेक करना, हमको सप्लाई जा क्यों नहीं रही है वो चेक करना है। तो इसका जो एक जो टर्मिनल है, जो जैक लगा हुआ है, वो लूप होके PCB में जाता है, वो तो सही है। फ्यूज देख लिया मैंने, फ्यूज भी सही है। फ्यूज को अच्छी तरीके से देख लेना है, क्योंकि कई बार ये फ्यूज की वजह से भी बड़ी प्रॉब्लम हो जाती है। हम ध्यान नहीं देते और फ्यूज उड़ा हुआ रहता है। ये जो है इसको भी चेक कर लेना चाहिए, कभी कभी वो भी सर्किट में से ब्रेक हो जाता है। ये जो हमारा जैक है, जो इसको भी चेक कर, इसकी भी कंटिन्यूटी चेक कर लेना चाहिए। पीछे से लूप हुआ रहता है, एक सप्लाई इधर, एक सप्लाई हमारी रिले में रहती है। अब हमने इसको देख लिया है, चेक कर लिया है। इसको पलट कर देखते हैं कि इसके पीछे तो कुछ जला वाला नहीं है। देखो यहाँ पे रिले के पीछे साइड में कुछ काला काला दिख रहा है, जलने जैसा, ये वाला। हो सकता है रिले में कुछ प्रॉब्लम है, जो NC पॉइंट है इसका रिले का, हो सकता है उसमें कुछ प्रॉब्लम है, तो हम इसको चेंज कर देंगे। चेंज करने के पहले देख लेंगे रिले कौन सा है, ये देख लेना चाहिए। ये 12 वोल्ट DC रिले है। सेम ऐसा ही हम इसको बदल देंगे। अगर जमे तो बदलना, नहीं तो PCB रिपेयर वाले को दे देना। देखना ये 12 वोल्ट DC रिले है। इसको पूरा का पूरा चेंज कर देंगे। चेंज करके देखेंगे PCB वर्क करती है या नहीं। अगर जमे, आपको लगता है कि आप कर सकते हो तो कीजिए, वरना इसको छेड़ने की ज़रूरत नहीं है। सीधे PCB रिपेयर वाले को दे देना चाहिए। अपना काम चेक करना है, बस चेक कर लेने का, बेसिक हो गया। ये मैंने चेंज कर दिया उसके रिले को। अभी देखता हूँ इसको सप्लाई दे करके कि ये PCB ऑन होती है या नहीं। मैंने इसको बड़ी सफाई से चेंज किया हूँ, एज इट इज़ जैसी थी वैसी। अभी इसको हम सप्लाई दे देंगे। ये मैंने इसको सप्लाई दे दिया हूँ। देखते ये चालू होती है या नहीं। ये मैंने सप्लाई दे दिया, इसको ऑन करता हूँ। ये ऑन हो गई है, PCB हमारी ऑन हो गई है, ये वर्क कर रही है प्रॉपर। डिस्प्ले पे लाइट आ गई है, डिस्प्ले भी ऑन हो गया है।
इसकी स्विंग मोटर है, ये धीरे धीरे घूम रही है, स्लोली घूम रही है, यानी हमारी पीसीबी अब वर्क कर रही है। इसमें प्रॉब्लम रिले का ही था, रिले में कुछ प्रॉब्लम, रिले चेंज कर दिए, प्रॉब्लम सॉल्व हो गई। ये देखते हैं अभी। मैं इसके फ्लैश को बंद कर देता हूँ क्योंकि फ्लैश की वजह से डिस्प्ले दिखाई नहीं दे रहा है। फ्लैश लाइट बंद कर देता हूँ और इसके हम रिमोट फंक्शन को भी चेक कर लेंगे प्रॉपर वर्क कर रहा है या नहीं। ये फ्लैश लाइट बंद कर दिया हूँ, देखो डिस्प्ले वर्क कर रहा है। अभी इसके रिमोट सेंसर को चेक कर लेंगे कि रिमोट प्रॉपर वर्क कर रहा है या नहीं कर रहा है। ये मैंने रिमोट ले लिया हूँ, कहाँ रखा हूँ, हाँ मिल गया। ये रिमोट ले लिया हूँ, इसको हम चेक करेंगे प्रॉपर वर्क कर रहा है या नहीं। देखिए हमारा रिमोट भी प्रॉपर वर्क कर रहा है, रिमोट सेंसर भी वर्क कर रहा है। अब ये पीसीबी पूरी तरह ओके है, इसका जो प्रॉब्लम था वो सॉल्व हो गया है। आपको जमे तो करना, नहीं तो पीसीबी रिपेयर वाले को दे देना।